Assalamu alaikum, dear students. I do hope that you people are fine and enjoying good health. I, Professor Muhammad Noman Faisal, welcome you people with yet another topic. And today's our topic is basically a tutorial video. And that tutorial video is basically CSS, PMS, English classes and English language course. Bahut sare students mujhse bahut sare questions kar rahe the. They were sending some questions to my team ki sir how to join online language course CSS and provincial management classes preparation classes. Students, I have all the answers for you in this video, and my team was working hard to answer all the questions asked by you. But yes, communication hindrance was there, perhaps you are not getting properly, so that is why my team requested me, especially his one sir, you should by yourself record a video and send to the students so they can get the full idea that how to take online classes, what are these online classes and for what purpose are these online classes. So I am here to serve you people, so let us start. Bachcha party, aapke samne six jo hai is waqt tabs nazar aa rahe hain. First one is my intro, second importance of CSS English, third from where to start. Yes, that was a big question asked by so many students. My team is telling me that they are answering hundreds of queries a day. I mean to say, so many students are curious and asking so many things regarding preparation, regarding the online classes. So there was the biggest question, from where to start, sir? So that would be answered. Yes, a brief intro of CSS, because a detailed intro would be on Sunday, how to take online classes and then a procedure of classes. So let us start. My intro, my name is Professor Muhammad Noman Faisal, and I am MPhil linguistics. Linguistics means a study of language, scientific study of language, and I am that MPhil, masters in philosophy there. And then diploma in TEFL. TEFL means teaching of English as a foreign language. And then I have also law graduate ji, LLB degree holder. And then yes, working as head of department English at PGC Okada, Punjab group of colleges. And then STEP faculty member. STEP is a renowned institute now ji, especially for entrance preparation for all sorts, MDCAT, ECAT, FunGAT, PIAS, GK, NUMS, everywhere. And yes, our students are getting distinctions in all these exams. And yes, I am going to share you in that brief intro. I would take care ke ye video zyada lambi na jaye. Yes, I would definitely take care. So aate hain ji, entrance test specialist hoon, English of MDCAT, ECAT, GAT, general assessment test jo hota hai, especially for admission to MPhil, NET, SAT. Yes, I am teaching all these. And yes, CSS and PMS, English preparation, is also my specialty, and I am focusing hard on this issue also nowadays. Next aate hain ji, I am also online lecturer at different platforms and websites, and I have recorded lectures for them. Especially if you visit their website topgrade.pk, all the English lectures are recorded by me. There are lectures on all the subjects, especially entrance test exams. That website is basically for entrance test, for MDCAT, ECAT, FunGAT. It means admission to different universities in all the provinces of Pakistan, Punjab, KPK, Sindh. And that website is providing services, and all the English lectures of that MCAT, ECAT, FunGAT preparation are recorded by me. Let us have a brief visit to that website too, so you may know that I am teaching at those renowned and yes, international type of platforms. Isko end karte hain ji, and let us start. Ye website hai ji, topgrade.pk, jo maine open kar rakhi hai. आप इसको खुद भी विजिट कर सकते हैं. आप इस पे ट्रायल वर्जन जो है वो ऑन भी कर सकते हैं अपने लिए.
देन ट्रायल वर्जन तो थोड़ा सा इनका फ्री है, देन यू हैव टू पे टू दैट वेबसाइट एंड दे आई एम वर्किंग विद देम जी, एंड यू कैन नाउ गो थ्रू अ वीडियो रिकॉर्डेड बाय मी, सो मेनी वीडियोस, वन ऑफ दोस। थोड़ा सा फॉरवर्ड किया है वीडियो को कि चलो थोड़ा सा मिड से एक नज़र मार लेते हैं इस वीडियो को। आप इस वेबसाइट पर जो है, जो स्पेशली जो एंट्रेंस टेस्ट के स्टूडेंट्स हैं, इफ दे वांट टू गो एंड चेक, यस माय वीडियोस आर आल्सो देयर फॉर यू पीपल। बेसिकली आई एम टीचिंग फिजिकली एट स्टेप क्लासेस। तो स्टूडेंट्स दैट वाज बेसिकली जस्ट टू गिव यू एन आइडिया दैट आई एम टीचिंग दोज प्लेटफॉर्म्स, एंड नाउ लेट अस गो अगेन टू आवर लेक्चर दैट वी वर डिस्कसिंग। डिस्टिंक्शंस जी, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वत इज्जु मन तशा वत जिल्लु मन तशा। लास्ट टाइम का जो एम डी कैट की पूरे पंजाब में टॉप पोजिशन थी अब्दुल हन्नान 2019 में, देट वॉज माई स्टूडेंट, ही वॉज स्टडिंग इन माई क्लास। एंड देन नम्स की पूरे पाकिस्तान में, नम्स आपको पता है कि बेसिकली नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज जो है एक फेडरल अदारा है, तो उर्वा जो थी देट वॉज दी थर्ड पोजिशन होल्डर ओवरऑल, थर्ड इन पाकिस्तान। जो एम डी कैट का टॉपर था वो पूरे पंजाब का टॉपर था। बेसिकली एम डी कैट होता ही आपको पता है पंजाब में, बाकी डिफरेंट सूबों का डिफरेंट है। एंड देन आते हैं जी मैनी टॉप पोजिशंस इन बोर्ड एग्जाम्स। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हर साल जो है वो अल्लाह ताला मुझे और मेरे जो ग्रुप है, मेरे अदारे जो है उसको अता करते हैं, एंड आई एम रियली थैंकफुल टू अल्लाह आलमाइटी। नेक्स्ट मूव करते हैं जी, आपको इम्पोर्टेंस ऑफ सी एस एस इंग्लिश की तरफ ले चलता हूँ वीडियो, जो कि मैं शॉर्ट रखना चाह रहा हूँ। तो इंग्लिश ऐसे सबसे अहम टॉपिक है, सबसे अहम है उसकी रीज़न के द टफेस्ट पेपर है जी। और दूसरी चीज़, ऑलमोस्ट 97% फेलियर्स होते हैं हर साल सी एस एस में, 97 के राउंड अबाउट हो रहे हैं जी पिछले कुछ सालों से, एंड दे फेल इन इंग्लिश ऐसे, मोस्टली दे फेल इन इंग्लिश ऐसे। वो जो 97% है वो मोस्टली जो फेल हो रहे होते हैं वो तकरीबन सारे के सारे इंग्लिश में ऐसे में वो फेल होते हैं, एंड यस दैट इज़ द मेन कंसर्न। और दैट इज़ वाई मैंने जो था, स्पेशली मेरे स्टूडेंट्स ने मुझे फोर्स किया कि सर कि आपको जो है वो ऑनलाइन भी पढ़ाना चाहिए, हम बहुत सारे दूसरे सिटीज़ में जॉब कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, और हम चाहते हैं कि आपसे पढ़ें। तो दैट इज़ वाई आई थॉट कि मुझे स्टार्ट करना चाहिए, सो आई थॉट दैट आई शुड स्टार्ट एट अ बिगर लेवल। तो क्यों ना फिर जो भी जहाँ भी बैठा है, इफ़ दे आर विलिंग टू ज्वाइन दे शुड बी देयर, तो अपॉर्चुनिटी आप सबके लिए ओपन की जा रही है जी। नेक्स्ट आते हैं इंग्लिश प्रेसी एंड कॉम्पोजिशन, दो पेपर इंग्लिश के होते हैं ये, प्रेसी एंड कॉम्पोजिशन का पेपर है जी। ये बेसिकली रीडिंग एंड राइटिंग स्किल्स पर बेस करता है कि आपकी रीडिंग कितनी अच्छी है, कितना तेज़ी से रीड कर सकते हो, कंप्रीहेंड कर सकते हो, और यस राइटिंग स्किल्स के आप कितना अच्छा लिख सकते हो, कितना ग्रामेटिकल लिख सकते हो, और आपका टेस्ट ऑफ ग्रामेटिकल स्किल्स होगा। देखो स्किल्स को मैंने हाईलाइट किया है, बोल्ड किया है, ग्रामर के नॉलेज का नहीं, ग्रामर की स्किल का, कि हाउ यू कैन अप्लाई दैट ग्रामेटिकल नॉलेज। एंड यस बिकॉज ऑफ माई दैट बैकग्राउंड ऑफ लिंग्विस्टिक्स, आई ऑलवेज फोकस ऑन दैट एरिया, एंड स्टूडेंट्स टेंड टू मेक सो मेनी मिस्टेक्स, एंड आई एम ऑलवेज देयर टू हेल्प यू जी। इंशाल्लाह आप लोगों के लिए भी अवेलेबल रहूँगा।
नेक्स्ट आते हैं जी इंग्लिश प्रेसिड कंपोजिशन में, आपकी थोड़ा सा पेपर पैटर्न देख लेते हैं जल्दी जल्दी से, क्योंकि बच्चे बहुत सारे पूछ रहे थे इस बारे में भी, तो मैंने एक ब्रीफ इंट्रो दिया। डिटेल वीडियो आपको इंशाल्लाह लेक्चर वन में मिलेगी। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर होना है तो प्रेसी राइटिंग है, मतलब आपने एक पैरा मिलेगा उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है, 1/3 बना के उसकी टेक्निक सीखेंगे इंशाल्लाह। रीडिंग कम्प्रीहेंशन है, आपको पैराग्राफ आएगा, क्वेश्चंस कहाँ से देने, ग्रामर एंड वोकेबलरी आपके 20 मार्क्स की है, उस वोकेबलरी में आपके ईडियम्स हो सकते हैं, उस वोकेबलरी में आपके जो है वो प्रेपोजिशंस हो सकती हैं, ग्रामर आपके सेंटेंस करेक्शन और बहुत सारी चीज़ें हैं, सेंटेंस करेक्शन 10 मार्क्स की है, ग्रुपिंग ऑफ वर्ड्स है, पेयर ऑफ वर्ड्स हैं। आप ये ग्रुपिंग ऑफ वर्ड्स पेयर ऑफ वर्ड्स में असल में वो आप लोगों को जो है वो फीलिंग के लिए दे रहे होते हैं, सिनोनिम्स जो है वो गैदर करने को दे रहे होते हैं कि जो सिनोनिम्स हैं वो इकट्ठे कर दें, ट्रांसलेशन फ्रॉम उर्दू टू इंग्लिश, यस 10 मार्क्स की आपकी होगी। तो ये प्रेसिडेंट कंपोजिशन का पेपर होता है। ऐसे के पेपर में आपको जो मैंने पहले बात कर रहा था चॉइस मिलती है, और 3 घंटे का पेपर होता है जी, और आपको एक 2500 to 3000 वर्ड का एक ऐसे ऑलमोस्ट लिखना होता है। रिकमेंडेड बुक्स हैं जी ये कुछ, इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करूंगा अपने लेक्चर में रिकमेंडेड बुक्स का, और आपको ये सारी रिकमेंडेड बुक्स ड्यूरिंग ऑनलाइन स्टडीज़ प्रोवाइड भी की जाएंगी इंशाल्लाह, और हम इनको इन रिकमेंडेड बुक्स को ही असल में अपना सोर्स बनाएंगे, जिनको हम बाकायदा तौर पर गो थ्रू करेंगे और इनकी एक्टिविटीज़ और एक्सरसाइजेज को सॉल्व कर रहे होंगे। नेक्स्ट आते हैं जी फ्रॉम वेयर टू स्टार्ट, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन, सर जी स्टार्ट कहाँ से करें? तो स्टार्ट कहाँ से करना है? बेसिक्स ऑफ एवरी सब्जेक्ट, जो भी सब्जेक्ट उसकी बेसिक पकड़ो। अगर आपने पॉलिटिकल साइंस लिया, पॉलिटिकल साइंस की बेसिक पकड़ो, आपने बॉटनी लिया है उसकी बेसिक्स से शुरू करो। जब तक आपकी बेसिक्स निकली है, आपकी बुनियाद नहीं बनी हुई, तो आप बिल्डिंग पर ऊपर कैसे बनाओगे? वो 3-4 मंजिल बाद तो गिर जाएगा, क्योंकि बुनियाद ही ठीक नहीं होगी, आप ऊपर नहीं जा पाओगे प्रॉपरली। सेकेंड है जी इंग्लिश राइटिंग स्किल्स आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। देखिए आपने ऑलमोस्ट सारे पेपर स्पेशल ओनली वो जो आपके लैंग्वेजेस के पेपर, अगर कोई बलोची उर्दू वगैरह सब सेलेक्ट कर रहा है, तो आपको सारे पेपर्स जो है वो इंग्लिश में देने। तो अगर आपके इंग्लिश राइटिंग स्किल्स ही अच्छी नहीं होंगी, तो हाउ वुड यू बी एबल टू गो फॉर दैट? मतलब आप ग्रामर की 4-5 मिस्टेक्स कर देते हैं, आपकी वोकेबलरी अच्छी नहीं है, स्पेलिंग मिस्टेक्स कर देते हैं, तो एग्जामिनर ने आपको कभी भी अच्छे ग्रेड्स नहीं देने, वो आपको लाजमी तौर पर पीछे ले जाएगा, फेल कर देगा। दैट इज वाई इतना बुरा रिजल्ट आता है कि 97% भी रिजल्ट अक्सर नहीं आ रहा होता है, या 97 के राउंड बोर्ड आ रहा होता है, पर 97 के राउंड बोर्ड फेलियर्स आ रहे होते हैं। तो इतने ज़्यादा फेलियर्स होने की वजह ये कि लोगों की राइटिंग स्किल्स ही नहीं है। हर सब्जेक्ट को आप लिखना होता है, यस सम हैव फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, बट मैनी ऑफ देम डोंट हैव, वो इतनी सारी मिस्टेक्स करते हैं कि हद कोई नहीं। तो सिर्फ आपको इंग्लिश इंग्लिश के इन 2 कंपल्सरी सब्जेक्ट्स के लिए रिक्वायर्ड नहीं है, जो मैंने अभी 2 कंपल्सरी सब्जेक्ट डिस्कस किए, ये कंपल्सरी थे, बाकी ऑप्शनल भी होते हैं, अभी वो भी डिस्कस करेंगे। देन आते हैं जी ग्रामेटिकल स्किल्स की तरफ, क्या आपकी ग्रामेटिकल स्किल्स स्ट्रांग होने चाहिए, सेंटेंस फॉर्मेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए, सिंपल कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कंपाउंड कॉम्प्लेक्स हर तरह की वैरायटी हो, ये ना कि सारे सिंपल ही हो, कि वो जैसे थर्स्टी क्रो इस नारा हो कि जी वंस देर वॉज अ क्रो इट वॉज थर्स्टी इट फ्लू हेयर एंड देर इन सर्च ऑफ वाटर, तो वो 3 जुमले नहीं सुनाने बैठ जाने आपको, वो छोटे छोटे सब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट के सेंटेंसेस बना रहे। द सेंटेंसेस शुड बी इन वैरायटी, सिंपल शुड बी देयर ओनली विद सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, दे शुड बी कम्प्लेक्स, दे शुड बी कंपाउंड, मीन्स इंडिपेंडेंट सबॉर्डिनेट क्लॉज को मिलाकर, 2 इंडिपेंडेंट क्लॉजेज को मिलाकर, इंडिपेंडेंट 2 क्लॉजेज हो, 1 सबॉर्डिनेट हो, तो डिफरेंट वराइटी हो। ये सेंटेंस की स्ट्रक्चरल काइंड होती हैं जो कि हम इनशाला पढ़ेंगे, और आपको इनके लिए ट्रेन भी किया जाएगा। एंड देन लास्ट बट नॉट द लीस्ट वोकैबलरी इंप्रूवमेंट, जब तक आपकी वोकैबलरी नहीं अच्छी, हाउ वुड यू बी एबल टू अपियर इन ऑल दो सब्जेक्ट्स? तो वोकैबलरी इंप्रूवमेंट पर इनशाला बहुत तवज्जो दी जाएगी, और आपकी को ख़ास तौर पर जो वोकेबलरी जो है मुख्तलिफ हिस्सों के लिए, मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के लिए, उस पर भी फोकस किया जाएगा। और इंग्लिश के पेपर में जो वोकेबलरी आनी है वो तो डेफिनेटली हम उसके आपको नोट्स और सारा कुछ मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं जी इंटर ऑफ CSS सेंट्रल स्पीडर सर्विसेज, हम कहते होते हैं जी, तो FPSCA CSS के एग्ज़ाम ले रहा होता है, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन फेडरल अदारा है, सूबाई नहीं है, पोस्टिंग भी फेडरल गवर्नमेंट करती है, आपकी किसी भी प्रोविंस पे पोस्टिंग हो सकती है, 12 पेपर्स होते हैं और ईच पेपर इज ऑफ 100 मार्क्स, तो 1200 मार्क्स का ये होता है। नेक्स्ट ये इसका बच्चे कंपलसरी सब्जेक्ट्स हैं, 6 आपको नज़र आ रहे हैं, ये आपको लाजम ऑप्ट करने, इनको डिटेल में डिस्कस इंशाल्लाह हमारा जो पहला इंट्रो का लेक्चर उसमें कर रहे होंगे। देन हमारे पास ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आ जाते हैं, उसके ग्रुप्स हैं, ये ग्रुप 1 है, देन ग्रुप 2 है, ग्रुप 3 है, ग्रुप 4 है, ग्रुप 5 है, इन सारे ग्रुप्स का भी एक बार डिटेल में मैं लाजम डिस्कस कर दूंगा, और थोड़ा सा आइडिया भी दे दूंगा कि हाउ टू चूज दो सब्जेक्ट्स,
थोड़ा सा आपको ताकि आइडिया हो जाए और आप इजीली अपने सब्जेक्ट्स चूज कर सकें। उस बारे में कुछ ना कुछ आपको गाइडलाइन ज़रूर देंगे। बेसिकली आई वुड बी टीचिंग इंग्लिश, जो कि मेन फोकस है आपका, जिसमें आपकी मिस फेलियर के लोगों के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो आपको उस ब्लॉक से निकालना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है मुझे मिले कि सर हमें इंग्लिश में फेल हो गया, सर ऐसे में फेल हो गया, सर बाकी तो मैंने खुद कर लिया था, सर बायोलॉजी फिजिक्स केमिस्ट्री ये तो मेरे अपने सब्जेक्ट्स थे, सर इंटरनेशनल रिलेशंस में तो मेरा अपना डिग्री थी, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में तो मेरी अपनी डिग्री थी, तो वो तो मैंने बड़ा इजीली कर लिया सर, वो तो मेरा पास हो गया, लेकिन सर इंग्लिश में आके रह गया, सर ये मैंने करना है। तो बच्चे सीएसएस के बाकी सब्जेक्ट्स आप घर में भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो आपने उसमें मास्टर्स की डिग्री ली हुई है। भी इंग्लिश ग्रामर तो उसकी भी स्ट्रांग नहीं होती, यूजली हम देखते हैं जिसने मास्टर्स इन इंग्लिश किया होता है उसके लिए बड़ा मुश्किल होता है ग्रामर को प्रॉपरली फॉलो करना और पूरे रूल्स जानना और करेक्शन और बहुत सारी और एप्लीकेशंस एंड स्किल्स ऑफ ग्रामर। तो दैट इज़ वाई जो है वो इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है, ये दोनों सब्जेक्ट्स बच्चों को ले डूबते हैं। और ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ सो मैनी स्टूडेंट्स आई एम देयर टू हेल्प यू पीपल, और ये इनिशिएटिव लिया है जी, इंशाल्लाह आप लोगों को हेल्प करेंगे, जितनी आप लोगों को सर्व कर सका करेंगे। अच्छा, ये ग्रुप 7 था देन, तो आपने इन ग्रुप्स में से सब्जेक्ट्स चूज करने, कैसे करने, किस तरह करने, इंशाल्लाह ये डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैं इस वीडियो को शॉर्ट रखना चाह रहा हूँ, कि इसको सिर्फ इंट्रोडक्टरी वीडियो रखना चाह रहा हूँ, दैट इज़ नॉट अ लेक्चर बेसिकली। ये एक ऐसे का पेपर है, मैंने एक पेपर भी दो लगाए, तो देखें आपको ये 10 ऐसेज आए हुए, आपको कोई एक चूज़ करना है। पहला कुछ टाइम तो आपको ये लगाना कि लिखना कौन सा ऐसे है, और ज़ाहिर है इन सारी चीज़ों को हम देखेंगे कि आपको ये सारे टाइप के ऐसे, और इवन प्रीवियस पेपर सारे ही हम कर लेंगे तैयार, उनके नोट्स भी आपको मिलेंगे, और आपको मैं रिसर्च पर भी लगाऊंगा कि खुद से भी बनाएं, क्योंकि आपके अंदर सेल्फ राइटिंग कैपेबिलिटीज़ भी पैदा करनी है, और उसके लिए सबसे पहले आप लोगों के अंदर जो है बेसिक्स को इम्प्रूव किया जाएगा, ताकि आपकी मिस्टेक्स जो है वो एंड हो जाएं और आप एक्यूरेट राइटिंग की तरफ आ गए, और जब आप एक्यूरेसी पकड़ लेंगे देन आपको इंशाल्लाह रिसर्च पर भी लगाना है, और ऐसे राइटिंग की टेक्निक्स और सारा कुछ, और आपकी बहुत ज़्यादा टेस्टिंग में ऑनलाइन ऐसे राइटिंग की कर सकता हूँ गूगल क्लासरूम के थ्रू। आप जो भी ऐसे आपसे मैं लिखवाया करूँगा, आप लिखा करेंगे पेजेस पर, उसकी पिक्स लेकर मुझे वहाँ अपलोड किया करेंगे, वो सारी टेक्निक्स भी आपको समझाऊँगा अलहदा वीडियोज़ के थ्रू कि आपने कैसे ऐसे अपलोड करना है, और देन वहाँ मैं बाकायदा मार्क करके चेक करके आपकी मिस्टेक्स को रिमूव करके और वहाँ मेंशन करके कि क्या मिस्टेक है वो आपको सारा कुछ सेंड किया करूँगा। देन आ जाते हैं आपका ये प्रेसिडेंट कंपोजिशन का पेपर, ये दो कंपलसरी पेपर हैं जी, यही मेरा फोकस होगा, यही मैं आपको पढ़ा रहा हूँगा बेसिकली। दूसरे सब्जेक्ट के लिए मैं कोई ना कोई थोड़े बहुत बेसिक गाइडलाइंस दे दिया करूँगा, बट दोज आर नॉट माई सब्जेक्ट, माई सब्जेक्ट इज़ प्योरली इंग्लिश एंड आई विल बी हेल्पिंग यू पीपल इन दीज टू सब्जेक्ट्स। तो ये आप देखें तो दो आपको क्वेश्चन 2 और 3, इसका जो पहला क्वेश्चन होता है वो ऑब्जेक्टिव होते हैं 20 मार्क्स के, तो ये दो क्वेश्चंस आपको प्रेसी और कम्प्रीहेंशन के नज़र आ रहे हैं, मैं डिस्कस कर चुका हूँ। देन आपको जो है वो एक क्वेश्चन करेक्शन का नज़र आ रहा है, 4 क्वेश्चन 5 में आपको जो है वो नज़र आ रही है पंक्चुएट करना, पंक्चुएशन की मेरी 2 वीडियोज़ भी हैं मेरे चैनल पर लर्न एंड इन्जॉय, आपको उसका लिंक मिल जाएगा, बल्कि मैं ये वीडियो का लिंक जो दूंगा जिस चैनल पर ये वीडियो पड़ी होगी उसी चैनल पर आपको वो प्रेपोजिशन की वीडियो भी मिल जाएगी, पंक्चुएशन की वीडियो भी मिल जाएगी, ताकि आप लोग और मैं अपनी गाहे बगाहे वीडियोस मुख्तलिफ चीज़ों पर जो लेंथी होती हैं, जो बच्चों को बार बार सुननी होती हैं, वो अपलोड करता रहता हूँ, एंड यस दोज वुड बी अवेलेबल टू यू पीपल। तो आपको बहुत सारी वीडियोज़ उस चैनल पर मिल जाएंगी। देन आपको नज़र आ रहा है कि उन्होंने प्रेपोजिशन फिलिंग दी है, देन ईडियम्स दिए हुए, और देन जो है वो आपको ट्रांसलेशन दी है। ये 2020 जो इस साल का सीएसएस का एग्ज़ाम हुआ है ये उसका है, जो पीएमएस वगैरह के एग्ज़ाम है सिंध वगैरह के, पंजाब के, सबके प्रोविंशियल मैनेजमेंट के, वो भी आपको क्या नाम लेते हैं उनकी भी प्रिपरेशन करवाई जाएगी, क्योंकि सिलेबस सेम है बेस, तो सिर्फ एक आध इंग्रेडिएंट का फ़र्क निकलता है जी हर प्रोविंस का, वो एक आध इंग्रेडिएंट इंशाल्लाह साथ ऐड करेंगे और उस पर भी लेक्चर्स लाजमी रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं प्रोसीजर ऑफ क्लासेस जी, हमारा जो है आखिरी आइटम आ गई है। तो प्रोसीजर ऑफ क्लासेस बेसिकली सीएसएस पीएमएस इंग्लिश की जो क्लासेस होंगी, 3 मंथ्स टीचिंग होगी जी, टेस्टिंग होगी साथ, मतलब जो जो मैं टीचिंग करता जाऊंगा उसकी एक्टिविटीज़ भी देता जाऊंगा, और साथ आपको ऑनलाइन क्विज आया करेगा जिसको आप ओपन करेंगे, सॉल्व करेंगे, और जैसे आप सबमिट करेंगे आपको आपका रिजल्ट पता लग जाया करेगा, और जो आपने रॉन्ग किया होगा वो आपको आइडिया हो जाएगा, और सब्जेक्टिव का मैंने बता ही दिया कि जो ऐसे वगैरह लिखवाऊंगा, जो ट्रांसलेशन वगैरह लिखवाऊंगा वो आप मुझे सेंड करेंगे, और मैं अलग से करेक्ट करके भेजूंगा, और ऑब्जेक्टिव की अलग से टेस्टिंग हो रही होगी। देन 1 मंथ मॉक टेस्टिंग होगी, मॉक टेस्टिंग में आपके फुल लेंथ पेपर्स लिए जाएंगे,
मतलब प्रेसी के और ऐसे के आपके कुछ फुल लेंथ पेपर लिए जाएंगे, जिसे आपको टाइम मैनेजमेंट भी आएगी और आपको इसके थ्रू जो है वो एक प्रेशर मैनेजमेंट भी आएगी। मेरे कुछ लेक्चर्स आपको इंशाल्लाह टाइम मैनेजमेंट पर भी मिलेंगे कि विद इन टाइम आपने कैसे मैनेज करना होता है और प्रेशर को कैसे हैंडल करना होता है, और यस विद इन होम कैसे टाइम मैनेजमेंट की जाती है स्टडीज़ करते हुए आई वुड गाइड यू इवन थ्रू दैट। बींग अ टीचर, एक टीचर को हर जगह गाइड करना चाहिए, इवन बच्चे को पढ़ना कैसे ये भी, और देन पढ़ते हुए अपने आप को मैनेज करना है ये भी। प्रोविजन ऑफ नोट्स एंड एक्टिविटीज़ भी मेरे जिम्मे है, टीचर के जिम्मे होती है ज़ाहिर है। बुक्स इन सॉफ्ट कॉपी भी आपको प्रोवाइड होंगी, टेस्ट डिस्कशंस होंगी आपकी सारी की सारी, जो भी टेस्ट लूंगा ज़ाहिर है वो आपको से डिस्कस होगा। और मज़े की चीज़, इंडिविजुअल केयर होगी। आप अकेडमीज में जाते हैं, सैकड़ों बच्चे बैठे होते हैं, टीचर जो एक आ रहा है एक जा रहा है, एक आ रहा है एक जा रहा है, तो कभी भी आपको इंडिविजुअल केयर नहीं मिल पाती। यहाँ आपको इंडिविजुअल केयर मिलेगी। आप जो टेस्ट मुझे सेंड करोगे, वहाँ आपको लगता है कि आप अगर किसी भी अकेडमी वगैरह में इस तरह जाते हो तो आपके टेस्ट इस तरह से वो चेक करेंगे और आपको रिटर्न करेंगे, आपसे डिस्कस करेंगे। यहाँ एक बहुत बड़ा एज है आपको, ये बहुत बड़ा एज है जी, कि जो भी टेस्ट आप सेंड करेंगे मैं उस टेस्ट को प्रॉपर हर स्टूडेंट के साथ इंडिविजुअली उसको डिस्कस किया करूँगा। एक छोटा सा क्लिप बना के उसकी उस टेस्ट का वो उसको फॉरवर्ड किया करूँगा कि देखें जी आपका ये टेस्ट था, उसमें ये इश्यूज थे और ये प्रॉब्लम्स थे, और देन उससे पूछूंगा कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे फॉरवर्ड करें। ये जो इंडिविजुअल टारगेट है, ये जो इंडिविजुअल डिस्कशन है, ये आपको कहीं नहीं मिलने वाली। तो बेसिकली ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मुझे इसलिए भी बड़ा सूट करता है कि आई एम यस क्वाइट यू कैन से वेल टू डू इन दैट, और मैं कर लेता हूँ इसको बहुत अच्छे तरीके से, और आप लोगों को भी सिखाऊंगा इंशाल्लाह। क्योंकि बहुत अरसे से मैं मुख्तलिफ वेबसाइट्स के साथ काम कर रहा हूँ, मुख्तलिफ जो है ऑनलाइन क्लासेस जो दे रहा हूँ, आजकल इवन स्टेप की क्लासेस भी जो हो रही हैं वो प्योरली ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं। आई एम टीचिंग दो स्टेप क्लासेस, माई कॉलेज क्लासेस, एंड यस द वेबसाइट क्लासेस, एवरीथिंग इज हैंडल्ड बाई मी। एंड यस दैट सी एस एस एंड पी एम एस एंड लैंग्वेज कोर्स दैट वुड ऑल्सो बी क्वाइट गुड फॉर यू पीपल एंड फॉर मी टू। नेक्स्ट आते हैं लैंग्वेज कोर्स पे। लैंग्वेज कोर्स में थोड़ा सा डिफरेंट है कि 2 मंथ्स कोर्स होगा जी इंग्लिश ग्रामर का, आपकी बेसिक्स इंप्रूव करूंगा और प्योर ग्रामर आपकी सेट करेंगे। और आपने देखा कि पेपर पैटर्न में आपको दिखाया कि आपके काफ़ी सारा पोर्शन ग्रामर का है। और देन आएंगे हम 1 मंथ राइटिंग स्किल एनहेंसमेंट होगी, आपकी जो कम्प्रीहेंशन है आपने देखा ना प्रेसी वगैरह, वो जब तक आपकी राइटिंग स्किल नहीं बेटर होंगी, जब तक क्या नाम लेते हैं आपकी ग्रामर इंप्रूव नहीं होगी, तो वो आपके मसाइल आते रहेंगे। तो बहुत सारा सिलेबस जो है वो सी एस एस पी एम एस और बेसिक लैंग्वेजेस का सेम है, तो जो पहले 2 मंथ्स है ना वो तकरीबन सेम चलेगा। पहले 2 मंथ्स काफ़ी चीज़ें सेम है, लेक्चर सेम चला करेंगे। आपको बताया करूँगा कि ये सिर्फ सी एस एस का है या ये प्लस लैंग्वेजेस का है। देन 2 मंथ्स के बाद दोनों ग्रुप्स को सेपरेट कर दिया जाएगा जी, और दोनों के सेपरेट सेपरेट लेक्चर्स हुआ करेंगे। देन उनके राइटिंग स्किल एनहेंसमेंट पे वर्क शुरू हो जाएगा, आप लोगों को राइटिंग असाइनमेंट्स मिला करेंगे, चेक हुआ करेंगे, डिस्कशन हुआ करेगी और उसको इम्प्रूव किया करेंगे ताकि आपकी मिस्टेक्स इम्प्रूव हों और यू बिकम क्वाइट वेल एक्सपीरियंसड और एंड एक्यूरेट इन दैट राइटिंग स्किल्स। एंड 1 मंथ स्पीकिंग स्किल इन्हेंसमेंट होगी, दैट विल बी द लास्ट मंथ। यस दैट इज़ रिक्वायर्ड फॉर डे टू डे कम्युनिकेशन। आज वर्ल्ड जो है ग्लोबल विलेज बनती जा रही है और अक्सर हमें मुख्तलिफ जगहों पर कम्युनिकेट करना पड़ता है, इन इंग्लिश एंड स्टूडेंट्स आर हेजिटेंट टू डू दैट। And just I will be there to remove that hesitation. I would be adding fluency to you, and yes, a little bit of touch to that accent would also be done. Although accent is basically a thing of origin, place of birth, everything. Yes, जैसे आप जापनीज को सुनोगे तो they would say I would go there. आप अरेबिक्स को सुनोगे वो भी थोड़ा सा इस तरह ही है। आप ब्रिटिश को सुनोगे तो as beautiful. आप अमेरिकन को सुनोगे तो it's beautiful. तो दे ऑल हैव डिफरेंट एक्सेंट्स, बट दैट टच वुड ऑल्सो भी एडिड देयर। मीन्स स्पीकिंग स्किल्स को भी आपकी पॉलिश किया जाएगा लैंग्वेज क्लासेज में। प्रोविजन ऑफ नोट्स भी इजहार, प्रोविजन ऑफ बुक्स सॉफ्ट कॉपी, टेस्ट डिस्कशन सारा कुछ होगा जी, और इंडिविजुअल के इजहार है इधर भी आपकी एडिड है। और देन आते हैं जी ऑनलाइन क्लासेज आपकी होंगी कैसे, ये जूम पर हो रही होंगी। मैं आपको जूम का एक मीटिंग लिंक भेज दिया करूँगा, मीटिंग स्केजुअल्ड हुआ करेंगी पहले से, आपने जस्ट उस लिंक पर क्लिक करना है, आप मीटिंग में पहुंच जाया करेंगे। जस्ट उस लिंक पर क्लिक करने के बाद जो रजिस्टर्ड मेंबर होंगे उनको मैं मीटिंग का बकायदा आईडी दूंगा, अपना पर्सनल आईडी दूंगा। वो पर्सनल आईडी यूज़ करके उनको रोज़ नए नए लिंक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हर बार, वो जो है वो बस अपना पर्सनल आईडी यूज़ करेंगे जो उनको प्रोवाइडेड होगा, और उसके थ्रू वो रजिस्टर्ड हो जाया करेंगे। बल्कि
वो जब आईडी के थ्रू रजिस्टर होंगे तो उनको कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। बाकी तमाम स्टूडेंट्स जो भी क्लास लेना चाह रहे हैं, क्योंकि कोविड-19 की सिचुएशन है, इंस्टीट्यूट्स बंद पड़े हैं, वो तैयारी करना चाह रहे हैं, तो मैं एक बार शुरू के कुछ अर्सा एक वो लिंक ज़रूर सेंड करता रहूँगा, और सब स्टूडेंट्स को व्हाट्सएप ग्रुप में भी, फेसबुक पर भी। वो आपको मेरा जो पेज है, लर्न एंड एन्जॉय वाला पेज भी है, एक चैनल भी है, तो पेज पर भी सेंड करता रहूँगा, तो ताकि जो लोग उधर से आना चाहते हैं मीटिंग में, वो बस पेज लिंक क्लिक करेंगे और ज्वाइन कर देंगे। बस आपको जूम का एक ऐप डाउनलोड करना है जी, और वो अपने मोबाइल से भी आप क्लास ले सकते हैं, मोबाइल पर डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर से, अपने लैपटॉप पर आपने zoom.us पे जाना है, तो वहाँ से वो आपका डाउनलोड हो जाएगा। और देन क्या नाम लेते हैं जी, कि आपकी क्लासेस जो होंगी, first 10 lectures जो होंगे, वो मैं फेसबुक लाइव पर भी चलाऊंगा। फेसबुक लाइव का मतलब है कि जो बच्चे को एक ज़्यादा बल्क होगा, जो बच्चे जूम पर नहीं ज्वाइन कर पाएंगे, अगर बल्क ज़्यादा हो जाता है, क्लास फुल हो जाती है, तो वो फेसबुक लाइव के थ्रू जो मेरा चैनल है, मेरा पेज है सॉरी, लर्न एंड एन्जॉय, वो जिसके थ्रू आप लोग बहुत सारे कॉन्टैक्ट कर रहे हैं मुझसे, तो वो फेसबुक लाइव पर वहाँ लेक्चर होंगे देख सकेंगे, और इफ दे डिसाइड लेट तो वो कम से कम पहले 10 lecture से देखकर डिसाइड कर सकेंगे और वो ज्वाइन कर लेंगे। अच्छा, अगर कोई स्टूडेंट लेट भी ज्वाइन करता है तो उसकी भी फरीज नहीं है, कोई 2-4 lecture सुनकर ज्वाइन करना चाहता है, देर आर नो इश्यूज़। उन लोगों को रिकॉर्डेड लेक्चर्स जो हैं मैं प्रोवाइड कर दूंगा, अगर उनके मिस भी हो जाएंगे शुरू के लेक्चर, तो मैं उनको दोबारा उनकी रिकॉर्डिंग भी प्रोवाइड करूंगा, और उनकी टेस्टिंग भी सारी उनकी अलहदा से कर लूंगा, नो इश्यूज़। अगर कोई एक आध लेक्चर सुनकर भी ज्वाइन करना चाहे, लेक्चर तो खैर वो सुन चुका होगा, कोई इशू नहीं होगी उनको। नेक्स्ट आते हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर विल बी अवेलेबल टू रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स ओनली इफ दे मिस। तो जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स होंगे उनको अगर वो मिस करेंगे, उनको रिकॉर्डेड लेक्चर्स प्रोवाइड किए करेंगे, बल्कि सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स ही, सारे लेक्चर्स ही रिकॉर्ड हो रहे होंगे साथ साथ, और जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट होंगे, चूंकि वो उनको मैंने एक और जगह ऐड करना है, दैट वुड बी गूगल क्लासरूम, वहाँ वो बाकायदा व्हाट्सएप की तरह एडिड होंगे, और वहाँ उनको जो है वो लेक्चर्स सारे के सारे जो है जो मैं डिलीवर किए जा रहा हूँ, वहाँ वो मौजूद होंगे, और जब मर्जी वो चाहेंगे, जितनी बार मर्जी चाहेंगे, वो वहाँ बैठ कर सुन सकेंगे। लेकिन ये सिर्फ रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स के साथ होगा, दैट वुड बी नॉट टू द स्टूडेंट्स हु आर फ्री और हु आर जस्ट इंटरेस्टेड। वो सिर्फ जो है वो फेसबुक लाइव वगैरह या जूम का जो लिंक जाएगा उससे वो लेक्चर्स ले सकेंगे, लेकिन ले सारे सकेंगे, स्पेशली अर्ली के सारे लेक्चर्स तो मैं उनको दूंगा शुरू के। नेक्स्ट आते हैं जी, हमारा रजिस्ट्रेशन स्टूडेंट्स होंगे वो गूगल क्लासरूम में एडेड होंगे। मैंने अभी बोला इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना, गूगल क्लासरूम जो है वो बेसिकली आपने अपने मोबाइल पर भी इंस्टॉल कर सकते हैं, और जो है वो वैसे आप गूगल क्रोम पर जाएं तो वहाँ गूगल क्रोम पर गूगल क्लासरूम का एक लिंक आ रहा होता है, वो दिखाऊंगा आपको एक लहदा वीडियो के थ्रू, तो वहाँ से जाकर आप इजीली गूगल क्लास में ऐड होंगे। वहाँ आपको मैं आपको असाइनमेंट्स भेजूंगा जी, टेस्टिंग सारी आपकी गूगल क्लासरूम में होगी, डिस्कशन सारी गूगल क्लासरूम में होगी, लेकिन गूगल क्लासरूम में सिर्फ वही स्टूडेंट्स होंगे जो रजिस्टर्ड हैं। जितने भी नोट्स हैं, प्रैक्टिस शीट्स हैं, बुक्स हैं, वो सारी की सारी बेसिकली गूगल क्लासरूम के अंदर ही शेयर की जाएंगी। हाँ, शुरू में कुछ कुछ मटीरियल मैं करूँगा चंद एक दिन, जो कि व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में भी शेयर करता जाऊँगा, लेकिन बेसिकली आपको बाद में चल के जितनी भी टेस्टिंग होगी, टेस्टिंग तो सिर्फ और सिर्फ गूगल क्लासरूम में ही होगी। और चूंकि देखिए, मैं एक बहुत बड़े बल्क को डील नहीं कर पाऊंगा, एक लिमिटेड रजिस्ट्रेशन करूंगा जी, जैसे ही वो लिमिटेड रजिस्ट्रेशन पूरी होगी, इनफैक्ट काफ़ी सारी रजिस्ट्रेशन हो भी चुकी है, जैसे हम अपनी रिक्वायर्ड नंबर सीट्स पूरी कर लेंगे, तो वो इस बैच के लिए रजिस्ट्रेशन जो है वो क्लोज कर दी जाएगी। और क्योंकि ज़ाहिर है मैंने इतनी टेस्टिंग चेक भी करनी है, तो उतना ही लोड लूंगा जितना लोड मैं जो है वो इजीली और बड़ी स्किलफुली जो है वो मैनेज कर सकूँ, और बच्चों को इजीली जो है वो मैं कोऑपरेट कर सकूँ। तो दैट इज़ वाई मुझे उस टेस्टिंग वगैरह और दूसरी चीज़ें सिर्फ गूगल क्लासरूम में ले जानी पड़ेंगी, मैं ओपन टेस्टिंग में नहीं लेकर आ सकता जी, फॉर माई ऑन टाइम लिमिटेशन। और नेक्स्ट रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है जी, ये बेसिकली तो रिजवान साहब कर रहे थे, वो टोटल अकाउंट्स सारा कुछ वही देख रहे हैं, लेकिन उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की कि सर बहुत ज़्यादा बच्चे पूछते हैं, तो वो वीडियो मैं उनको सेंड कर दिया करूँगा, तो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस भी आप उसके अंदर पूरा शेयर करें। तो आपने रिजवान साहब को उनके फ़ोन नंबर पर जो मैं अभी शेयर करने जा रहा हूँ, ये 0333-696-9972, तो इस पर आपने उनको जब रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस करना है, तो अपना नेम, फादर्स नेम, अपनी एजुकेशन, सिटी, प्रोग्राम टू बी रजिस्टर्ड के जिस प्रोग्राम में आप आना चाहते हैं, CSS PMS एक प्रोग्राम है और दूसरा लैंग्वेज कोर्स है, ये दो में से आपको एक चूज़ करना है। व्हाट्सएप नंबर आपने अपना
जो एक्टिव हो, और जीमेल आईडी आपने लाजम, जीमेल आईडी गूगल क्लासरूम के लिए जरूरी है जी, आपको गूगल क्लासरूम के लिए एक ऐड कर लिया जाएगा, लिंक जाएगा और आप ऐड हो जाएंगे। ट्रांजैक्शन पिक्चर या मैसेज जो भी आप फी पे करेंगे, वो आपने उसकी पिक्चर या मैसेज जो है वो रिजवान साहब को उसका जो मज़ार ऐप ट्रांजेक्शन का एक मैसेज आता होता है स्पेशली जैस कैश और इजी पैसा का, या तो वो मैसेज फॉरवर्ड कर दें, या फिर अगर आपने किसी और से करवाया है तो उसकी एक पिक लेकर उस ट्रांजेक्शन की आप सेंड कर सकते हैं, या आपने बैंक के थ्रू करवाया है तो बैंक की जो रिसीट है उसकी आप तस्वीर सेंड कर सकते हैं जी, स्टैम्प जो भी है। और नेक्स्ट आते हैं ट्रांजेक्ट जो फी है जी, वो आपकी 2000 है पर मंथ, 4 मंथ है तो ज़ाहिर है वो 8000 बनती है। तो फर्स्ट मंथ की आपने फ़ी के साथ पिक लाजम भेजनी है। रिजवान साहब ने ये लाजमी करार दिया, कहते उसके बगैर मैं गूगल क्लासरूम में ऐड नहीं कर सकता। ठीक है जी, हमारा ये डिसाइडेड था। और अगर आप 4 मंथ्स की इकट्ठी देना चाहते हैं तो उसमें थोड़ी सी कंसेशन है, 7000 है 4 मंथ्स की अगर आप इकट्ठी दे रहे हैं। और ये फ़ी जो है ना बहुत ज़्यादा, रिजवान साहब कह रहे थे कि मुझे बहुत सारे बच्चों ने कंसेशन के लिए कहा था, और उनके पास इख्तियार भी है थोड़ा बहुत, अगर वो किसी को पूछ कर पूरी बात करके दे भी सकते हैं, लेकिन ज़्यादा सारे सबको कंसेशन नहीं दी जा सकती। उसमें उन्होंने बताया कि मैंने बहुत सारों से माजरत भी की उस बारे में, रीज़न कि बहुत सारा जो है रिलीफ दिया गया कोविड-19 के मद में, इतना सारा आपको वर्क करवाना है, इतनी एफर्ट होनी है, तो ये कोविड-19 की वजह से इतनी कम फी है इस पहले बैच की वजह से। अगर बैच सेकेंड जब आएगा, जब इंस्टीट्यूट खुल चुके होंगे, तो आई वुड बी मोर बिजी बिकॉज ऑफ माई एक्चुअल फिजिकल क्लासेस, तो ज़ाहर है फी पैकेज रिवाइज होगा। लेकिन जो इस प्रोग्राम में रजिस्टर्ड हो गए उनका इस प्रोग्राम के एंड तक यही रहेगा, उनका चेंज नहीं होगा, वो एंड तक यही, जो एक बार कमिटेड है वही रहेगा। लेकिन जो लोग बाद में सेकेंड बैच में आ रहे होंगे, थर्ड बैच में आ रहे होंगे, उनके लिए थोड़ा सा जो है पैकेज डिफरेंट हो सकता है, कोविड-19 रिलीफ जो है वो थोड़ा सा आउट हो सकता है, जो कोरोना रिलीफ दिया जा रहा है थोड़ा सा। बाकी रिजवान साहब से आप इस बारे में मज़ीद बात कीजिएगा। तो स्टैंडर्ड चार्टर्ड का बैंक का उनका एक अकाउंट है, उन्होंने पहले जैज़ कैश और इजी पैसा दिए होते, मैंने कहा था आप एक बैंक अकाउंट भी दें, लोग अक्सर बैंक अकाउंट की ट्रांजेक्शन को ज़्यादा सेफ समझते हैं। तो स्टैंडर्ड चार्टर्ड का ये अकाउंट है, आपकी स्क्रीन पर है, आप इसका स्क्रीन शॉट ले लें या पिक ले लें, तो इसमें भी आप करवा सकते हैं। रिजवान साहब के नाम का है, ऑनलाइन आप करवा सकते हैं। जैज़ कैश का रिजवान साहब का ये नंबर है, वही नंबर है जिससे आप उनको व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करते हैं, क्योंकि मुझे उन्होंने बताया था कि हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया है, तो जो आप जिससे कांटेक्ट कर रहे हैं तो उसी नंबर पर आपने जैस कैश या इजी पैसा भी करवा सकते हो, इसकी भी आपने उनको पिक सेंड करनी है। तो लो जी रिजवान साहब, मैंने अपना काम सेंड डन कर दिया जो आपने कहा था। तो स्टूडेंट्स, दैट वॉज ऑल फ्रॉम माई साइड, थैंक यू जी, थैंक यू वेरी मच। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दैट, रिगार्डिंग एनी थिंग, आई एम ऑलवेज देयर फॉर यू पीपल। माई फोन नंबर इज देयर, 0300-570-1669, बट मोस्टली आई एम नॉट पिकिंग द कॉल्स बिकॉज ऑफ माई क्लासेज, बिकॉज ऑफ माई बिजी रूटीन। सो आई एडवाइज यू पीपल, इफ यू वॉन्ट टू बी आंसर्ड, व्हाट्सएप मी एंड आई वुड डेफिनेटली रिप्लाई यू वैन आई वुड सी द मैसेज, वैन आई वुड गेट फ्री, नॉट इंस्टेंटली। एंड इफ यू वॉन्ट सम क्विक रिप्लाइज, यू आर टू कॉन्टेक्ट रिजवान साहब, एंड हिज फोन नंबर इज ऑल्सो देयर, 0333-696-9972। थैंक यू वेरी मच, मे अल्लाह ब्लेस यू।